नमस्कार, आप देख रहे हैं न्यूज नेशनल फास्ट और मैं आपके साथ नीरज सिंह। आइए शुरुआत करते हैं आज दिन भर की कुछ बड़ी खबरों की। शाना पुलिस को मिली बड़ी सफलता, लगभग 1 लाख के पटाखे सहित 2 लोग किए गए गिरफ्तार। गिरफ्तार करने वाली पुलिस टीम में श्री प्रेमचंद शर्मा, प्रभारी निरीक्षक थाना शाना, उप निरीक्षक अनिल कुमार, कांस्टेबल हिमांशु एवं कांस्टेबल शैलेंद्र शामिल रहे। पावर कॉर्पोरेशन के घूसखोर एसडीओ की वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल वीडियो में कंज्यूमर से लगभग 50,000 की रिश्वत लेते दिख रहा है। सिकंदराबाद औद्योगिक क्षेत्र में तैनात है यह घूसखोर एसडीओ। मेरठ में सिविल लाइन थाना क्षेत्र की पांडव नगर कॉलोनी के रिटायर्ड बैंक कर्मी और उनकी पत्नी को 5 दिन तक डिजिटल अरेस्ट में रखा और साथ ही साथ लगभग 1.73 करोड़ की साइबर ठगी करने वाले 4 आरोपियों को पुलिस ने किया गिरफ्तार। मेरठ एसटीएफ ने फर्जी सर्टिफिकेट से डाक विभाग में नौकरी लगवाने वाली गैंग को किया खुलासा, जिसमें 13 गिरफ्तार और हर एक अभ्यर्थी से इन्होंने लगभग 4 लाख रुपए लिए थे। मिर्जापुर में मां के सामने बेटे की गोली मारकर हत्या कर दी। आरोपियों ने पहले युवक को लाठी डंडों से पीटा, उसके बाद गोली मारकर उसकी हत्या कर दी। इस मामले में एसपी ने लिया बड़ा एक्शन। लापरवाही बरतने पर दरोगा समेत 9 पुलिस वालों को सस्पेंड कर दिया है और विभागीय जांच के आदेश दिए। ब्यूरो रिपोर्ट, न्यूज नेशनल फास्ट।